आज मैं हूँ किचन में यानी रसोई घर में। मित्रों, मैं आज बताने वाला हूँ मौसम परिवर्तन पर होने वाली बीमारियों को हम कैसे ठीक करें, या मौसम परिवर्तन होने पर जो बीमारियाँ होती हैं वो हमें बीमारियाँ न हो उसके लिए कौन सा उपाय हमें करना चाहिए। मित्रों, बहुत ही सुंदर काढ़ा जो है उसका उपयोग आप करेंगे तो आपको वायरल बुखार, सर्दी, जुखाम, खांसी, कफ, ये सारी समस्याएं नहीं रहेगी। दोस्तों, जैसे ही मौसम का परिवर्तन होता है वैसे ही हमें कफ बढ़ जाता है, खांसी होने लगती है, बुखार आने लगता है, जुकाम होने लगता है, छींकें आने लगती हैं, काफ़ी सारी दिक्कतें हमारे सामने होती हैं। इनसे कैसे बचें? किन किन चीज़ों का घरेलू उपचार हम कर सकते हैं? हमारे रसोई में ही सारी चीज़ें उपलब्ध होती हैं। उनको हम कैसे उपयोग करें ताकि हम इन वायरल बुखार से बच पाएँ? मैं आपको कुछ जड़ी बूटियाँ बताने जा रहा हूँ। आप मेरे हाथ में जो थाल देख रहे हैं इसमें कुछ जड़ी बूटियाँ हैं। मैं पूरे दिन भर का काढ़ा आपको बताने वाला हूँ। जिनको कोई वायरल बुखार है, सर्दी जुकाम है, तो उनको उपवास पर रहना है। एक दिन भोजन न करके इस काढ़े का सेवन, जब भी आपको प्यास लगे, जब भी आपको भूख लगे, इस काढ़े का सेवन आप दिन में करते रहें। इसमें मुख्य तौर पर इस पे नीम गिलोय हैं जो आप देख रहे हैं। ये है नीम गिलोय, जिसका हमने 2 फीट की डंडी ली है पूरे दिन भर के लिए। साथ ही इसमें ये तुलसी के पत्ते हैं जो कि हमने 10 से 15 पत्ते लिए हैं। साथ ही हमने लिया है 1 चम्मच हल्दी। अगर कच्ची हल्दी मिले तो ठीक, नहीं हो तो पाउडर। साथ ही आप देख रहे हैं ये है अदरक। अदरक ले लें, और साथ ही 10 से 15 काली मिर्च और 10 से 15 लौंग। साथ ही हमने खांसी के लिए लिया है, ये है मुलेठी का पाउडर। अगर मुलेठी मिले तो ठीक, ना मिले तो पाउडर ले लें। तो ये लिया हमने मुलेठी का पाउडर। तो हमने ये चीज़ें ली हैं, आप देखें 1 2 3 4 5 6 7 चीज़ें ली हैं, और सातों चीज़ों का हम काढ़ा बनाएंगे। और काढ़े का सेवन कैसे करना है, कैसे काढ़ा बनाते हैं, ये भी हम आपको दिखाने वाले हैं। उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि और लोगों को भी लाभ मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। पहले हम गैस को चालू किया, भगोनी को हम गैस पर रख देंगे। इसमें हमने पहले से 2 लोटा पानी ले चुके हैं। अब हम पानी को गर्म करेंगे, इसको उबालेंगे। इसमें हम पहले नीम गिलोय डाल देते हैं। ये है नीम गिलोय। अब हम डालेंगे, ये हैं तुलसी के पत्ते, साथ में हल्दी पाउडर, और साथ में मुलेठी का पाउडर, और जो हमने काली मिर्च ली थी उस काली मिर्च को डाल देंगे। और काली मिर्च के साथ लौंग डाल देंगे। और अब रहा है
अदरक। तो अदरक को हम थोड़ा घिस के डालेंगे। ये में हमने अदरक डाल दिया। अब ये जो काढ़ा है ये तैयार होने में थोड़ा सा समय लगेगा। पानी का उबाल आए, पानी को अच्छे से उबालें, ये काढ़ा अंदर उबलता रहेगा। हमने 2 लोटा पानी लिया था, 1 लोटा बच जाए, वो काढ़ा बन के तैयार। मित्रों, इस काढ़े का सेवन आप दिन में किसी भी समय कर सकते हैं। 1 से 2 दिन आप इस काढ़े का सेवन करें, आपका बुखार, आपका जुखाम, आपका कफ, आपके सारे अंदर फेफड़ों पर जमा हुआ कफ बाहर निकल जाएगा। सारे फेफड़े क्लीन हो जाएंगे, आपका नाक पूरा क्लीन हो जाएगा, आपका जुखाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा, बुखार ठीक हो जाएगा। इस नुस्खे को, इस घरेलू उपचार को आप करें और स्वस्थ रहें, मस्त रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें और दूसरों को भी बताएं ताकि सबको स्वास्थ्य लाभ मिले।